Good morning, viewers, and very warm welcome to the 14th episode of the Meet the Media Veteran series. Today in the episode, we have a very senior film theater critic and cultural journalist from India. He is someone who has covered some of the top film festivals of the world and is the founder of many film festivals in India and abroad. So before presenting his detailed intro, may I first welcome the veteran film theater critic and cultural journalist, Mr. Ajit Rai, to the show. Very warm welcome, Ajit ji. Thank you, Rizwan. Thank you. Thank you so much for joining us today. It's such an honor having you on the show today. Ajit Rai is one of the leading film theater critic and a cultural journalist of India with wide and vast experience of more than 30 years in almost all leading national newspapers, reputed journals and electronic media, as well as on cinema, theater, literature and cultural discourses. He is writing a book on Hinduja family and Indian cinema. It is a global journey of about 1200 Hindi films introduced to the world by Hinduja family. Cannes Film Festival, the one of the most reputed film festival of the world, granted Ajit Rai the top priority prize badge, considering him as one of the most important film critics of the world. His about 3000 published articles are pioneer in film and cultural journalism. He has been a member of media committee of International Film Festival of India, Goa, as well as the preview committee member of the Film Festival of India, Goa. He is covering Cannes Film Festival and many other international film festivals beside IFFI since 2004. He has been the editor of Rang Prasang, an international journal of cinema and theater by National School of Drama, Ministry of Culture, Government of India, and the founder editor of Drishyantar, a monthly magazine of cinema, TV, culture and media by Doordarshan, Ministry of INB, Government of India. Ajit Rai made a sort of world record in film journalism in Cannes Film Festival in 2018. He published 75 articles in various Indian newspapers in 15 days of Cannes Film Festival in 2018. He started Indian Film Festival Moscow, Russia as founder director in 2014 and Uppsala, Sweden in 2013. He was the assistant director of Indian Film Festival Berlin, Germany in 2012 and consultant of Bollywood Film Festival Oslo, Norway since 2013. He has also been the consultant at the Jagran Film Festival from 2012 to 2014 in 16 cities of India. He was invited by the government of Iran in 2012 as a special guest in the New Horizon Film Festival in Tehran. He has also been invited to deliver lectures on Indian culture, theater, cinema and society at various international forums. Ajit Rai was also invited in Nobel Peace Prize ceremony Oslo, Norway in 2014. It's such an honor having Mr. Ajit Rai on our platform today. May I request Mr. Ajit Rai to kindly deliver his talk on global journey of Indian cinema, especially Hindi cinema. Thank you so much, Ajit ji, joining us today. Thank you, Rizwan. First of all, I would like to thank all the viewers, all you people, and Maulana Azad National University and Instructional Media Center, and all my fellow film critics, cinema lovers, and all. The point is that the two articles I would like to share and I would like to quote. Ranjita Ganeshan ne Business Standard mein 9th December 2019 ko ek article likha hai, Hindi Baji in Iran. And Sight and Sound London ki magazine mein, London mein Ehsan Khudbakhsh, jo ki London based filmmaker and writer, Iranian filmmaker and writer, London based, write Cinema Dosti. And I was working on this global journey of Hindi cinema via Hinduja family and Hinduja industries. I think it was a sudden Prakash Hinduja in Cannes Film Festival 3 years ago, and that was the Fikki. Lina Jaisani requested me to go to the Fikki conference and cover the event because they are organizing a buyer sellers meet, and Prakash Hinduja suddenly met me on the in this hotel Marriott, and then he invited me to his residence, the most prestigious dinners, as Mr. Bhuvan Lal or friend quoted in earlier lecture, that the five dinners are very important in Cannes Film Festival for networking and
for the ideas, communication, and all interactions. That the Hinduja family long back started a dinner for the film fraternity in his villa. And there I met Mr. Gopi Chand Hinduja, and he spoke and he delivered a lecture that Hinduja family introduced 1200 Hindi films around the globe. और उन 1200 हिंदी फिल्मों में कभी भी उनको घाटा नहीं हुआ. और वो क्यों और ये जर्नी कैसे शुरू हुई, आप देखिए कि बिफोर द फार फार पार्टीशन, पार्टीशन से बहुत पहले फर्स्ट वर्ल्ड वार जब खत्म हुआ 1918 में वर्ल्ड वार खत्म होता है और पाकिस्तान के सिंध प्रांत से शिकारपुर एक छोटा सा एक ड्रेजी टाइप का सिटी है, वहां से एक 14 साल का लड़का मुंबई आता है जिसका नाम है परमानंद हिंदुजा. उसके ठीक कुछ साल बाद परमानंद हिंदुजा ईरान चले जाते हैं और वहां वो अपना शाह से मिलकर बिजनेस शुरू करते हैं. और परमानंद हिंदुजा के चार, देयर आर फाइव चिल्ड्रेन ऑफ परमानंद हिंदुजा. फर्स्ट वन गिरधर हिंदुजा हु डाइड अर्लियर सैडली, एंड सेकेंड वन श्रीचंद हिंदुजा, थर्ड गोपीचंद हिंदुजा, फोर्थ प्रकाश परमानंद हिंदुजा, एंड फिफ्थ अशोक हिंदुजा हु इज based in Mumbai now. And then Girdhar Hinduja took over the business late 40s, and he started to catch the Indian community and Iranian community relationships in terms of cinema dosti. And it was started with Raj Kapoor's 3456 in 1955-56. And they bought the right of the film and they dubbed this film into Farsi. It's interesting that you see Raj Kapoor speaking in Farsi in 1955-56. Aur un logon ne wahan premiere kiya, Mola Rush wahan ka cinema hall tha, jo ek elite cinema theater tha Mola Rush Tehran mein. Aur that time Mola Rush was screening only Hollywood films for white audiences. And they went, Hindujas, both Hindujas brothers, Gopichand Hindujas and Prakash Hindujas. Hindujas brothers went to the owner of the Mola Rush and requested them to screen a Hindi film, to release a Hindi film, 3420, for Iranian audience. And they refused, the theater refused, because they refused because they think that their elite audience will not come again. And they will lose their elite audience. Then in front of Mola Rush, there was a theater called Hafiz. And we must remember and must consider that almost all the names of the theater in Iran is on the name of Iranian poets. It's the very cultural country. Iran is the very cultural country, so rooted powerfully. And then they Hafiz. And Hafiz owner was ready to screen or release the film Sirchar-Sabiz. But he was not ready to take risks. Then Hindujas told that we are going to buy all the tickets at 50% discount for 2 weeks. At least we can do experiment. But the he agreed. Aur uske baad Sri 420 ka ek grand premiere wahan rakha gaya. राज कपूर को ले जाया गया. राज कपूर उस समय रशियन और ईरानियन में कोई दोस्ती नहीं थी और राज कपूर एक नीले सूट में लाल टाई के साथ वहां गए थे और फिल्म के शुरू होने से पहले उनको कोई नहीं जानता था वहां. जब उसका एक ग्रैंड प्रीमियर श्री 420 का हुआ और उस फिल्म के बाद जैसे ही राज कपूर ने ऑडियंस को हैलो किया, ही ग्रीटेड द ऑडियंस, उसके बाद लोग पागल हो गए और इतने पागल हो गए कि राज कपूर को एक पुलिस की वैन में, जो एक कैदियों की वैन थी उसमें जैसे तैसे बचाकर होटल ले जाया गया. वो उनका जलवा वहां से श्री 420. और श्री 420 फिल्म हाफिज थिएटर में चलती है कितने साल, 1 year कंसिस्टेंटली. दिस वाज द स्टार्टिंग ऑफ द ग्लोबल जर्नी ऑफ द हिंदी सिनेमा. बिफोर दैट इट वाज नेवर हैपेंड इन द वर्ल्ड. एंड दिस वाज द टाइम ऑफ द 50s एंड 57 में 49 films released in Iran in 70 theaters all over the country. And Raj Kapoor Sangam was the story that Hindujas took the Filmistan studio in Bombay and established a dubbing center.
And they are very clever in the matter and intelligent that they search identical voices for Devanand, Dilip Kumar, Raj Kapoor, Manoj Kumar, and so many actors and Vaijayanti Mala, Wahida Rahman, Nargis, and other actresses. And they search in Iran very quickly the identical voices and they dub the total film in Farsi. And you see, and it created a revolution in Iran. And even Shah of Iran used to watch openly the film in his palace. उसके बाद एक बड़ी फिल्म जो कि कंट्रीब्यूशन में एक बहुत बड़ी चीज जिसके बारे में लोग कम जानते हैं वो ये है कि उन्होंने वहां के एक एक्टर को ईरानियन एक्टर को मक्का भेजा हज करने के लिए और उसके कोर्ट में एक कैमरा छिपा दिया क्योंकि उस समय तक हिंदुस्तान में गरीबी ज्यादा थी मुस्लिम समुदाय के लोग बहुत कम लोग मक्का मदीना वहां मक्का हज पर जा पाते थे तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम अच्छा वो लोग हिंदुजा उस ईरान में थे फारसी जानते थे फारसी बोलते थे उस कल्चर को बहुत नजदीक से जानते थे जो मुस्लिम कल्चर है जो कि आज भी हमारे यहाँ बहुत सारा डिवीजन है हम ये सब नहीं जानते हैं लेकिन उन्होंने उससे एक फिल्म बनाई पिलग्रिमेज टू मक्का और जिस समय वो हिंदुस्तान में फिल्म को रिलीज की गई पहली बार यहाँ के मुस्लिम भाइयों बहनों ने देखा एक्चुअली कि मक्का में हज कैसे करते हैं नमाज कैसे पढ़ी जाती है उस जमाने में ना टेलीविजन था उस तरह का और मक्का में भीतर जाने की इजाजत नहीं थी और देश के हिंदुस्तान में जलजला आ गया 60s में और हिंदुस्तान के ऑल ओवर द कंट्री इन थिएटर व्हेन दे स्टार्टेड द फिल्म द ऑल द मुस्लिम ऑडियंस दे स्टार्टेड डूइंग नमाज इन द थिएटर हॉल एंड इट वॉज द वेरी वेरी रिवोल्यूशनरी आइडिया दैट हिंदुजा इंट्रोड्यूस टू इंडिया Other things that they went many countries, not only the Iran, and the some of the Beirut, Lebanon, Thailand, Greece, Turkey, and other so many other, and Egypt. Egypt also Sangam, the film Sangam by Raj Kapoor, runs Egypt in Egypt. I think 1.5 years, 18 months, 18 महीने संगम इजिप्ट में काहिरा के थिएटर में चलती रही ईरान में 2.5 साल तक संगम चलती रही और बिजनेस का इतना बड़ा मॉडल था उस समय कि 60 से 70 लाख रुपए 50s में आप सोचिए 60 से 70 लाख रुपए का कारोबार एक फिल्म करती थी और वो 2 करोड़ तक जाता था उस जमाने में और उसमें 60% थिएटर का होता था और 40% हिंदुजा का होता था जैसे एक फिल्म दोस्ती जब उन्होंने रिलीज की थी ईरान में तो दोस्ती आप जानते हैं दोस्ती में मोहम्मद रफी के बहुत सारे अच्छे गाने थे और मैसेज था एक ब्लाइंड और एक लंगड़े और एक अंधे दो बच्चों के बीच की दोस्ती बहुत ही मार्मिक कहानी थी द सेंटिमेंटल स्टोरीज एंड इन 3 days दे अर्न 9,000 pounds एंड 6,000 इज बेनिफिट 3,000 इज देयर लागत थी उनकी तो इस तरह से उनका बिजनेस मॉडल था और 1200 फिल्म है जिसमें हाथी मेरे साथी से लेकर और ये सिलसिला राज कपूर से शुरू हुआ तो वो चलता रहा इट वाज अमिताभ बच्चन की नसीब और कूली तक मनमोहन देसाई ये जीपीसीपी की शोले अभी एक इस्लामिक ईरान रिपब्लिक ब्रॉडकास्टर है ईरान गवर्नमेंट का ही द एजेंसी मेड ए सर्वे इन 2006 And Sholay ranks high among all the films, Indian films. GPCP ki film 6 reel ban ke Brahmachari, ye Shami Kapoor wali, ruk gayi thi. Hinduja's finances 300 films they financed in Mumbai, but they never wanted to credit because they often told their producers and director, please don't put our names. That time there was no NFDC. NFDC established in 1980, I think, and 70, 78 or 80s. और NFDC नहीं थी, बैंक कर्ज नहीं देते थे, मंदी था और ये सब चल रहा था. इंदिरा गांधी फिर आई प्राइम मिनिस्टर बनी और इंदिरा गांधी से इन लोगों के अच्छे संबंध थे तो उस समय हॉलीवुड की फिल्मों पर हमारे यहाँ बैन था और जीपी हिंदुजा ने इंदिरा गांधी से बात करके बेस्ट ऑफ द 50 फिल्म हॉलीवुड की अमेरिका की इंडिया में इंपोर्ट की थी उसको डब करके इंडियन थिएटर में रिलीज किया था ताकि यहाँ के फिल्म मेकर्स हॉलीवुड की फिल्मों को देखें और उनको समझें कि वो फिल्में क्या होती हैं और बिजनेस कैसा होता है ये सारी चीजें 17 साल की उम्र में प्रकाश हिंदुजा बताते हैं कि 17 साल की उम्र में
उनको थाईलैंड भेज दिया गया और वो एक फिल्म लेकर गए जो थाई में डब की गई थी, ब्रह्मचारी फिल्म लेकर गए थे और थाई भाषा में डब करके और वो बैंकॉक में उन्होंने उसको रिलीज किया। और जितने भी ग्रीस में जो उनके एजेंट थे और वर्ल्ड वाइड उनके एजेंट थे, लेकिन एक स्टोरी जो बहुत अच्छी और वो शुरू होती है इंग्लैंड के साथ। तब तक हिंदुजाज का हेडक्वार्टर इंग्लैंड नहीं था, दे वेयर इन ईरान एंड अदर एंड इंडिया मेनली, एंड इन लंदन देयर इज ए टोटरम कोर्ट रोड मेट्रो स्टेशन नियर, देयर वाज ए थिएटर इन स्काला, एंड स्काला वाज इट इज इन 67 65 67, आई थिंक सो द डेट्स, आई एम जस्ट चेकिंग द डेट that the London, 65, Scala, and the white British manager of the Scala Theatre, and they proposed to release Hindi film, 4 shows a day, because that time only one show, matinee show, known show, Hindi films released in London in certain suburbs, but not in mainstream. And G.P. Hinduja went to the Scala's managers, and he told that we want to release a film Sangam. The Gora was not confident enough for the business, and he told Hinduja that okay, I will give you 50% concession of all the seats, and they bought. उन्होंने 2 हफ्ते की सारी टिकटें खरीद ली Hinduja ने 50% commission, और वो सारे 2 हफ्ते क्या वहां 1 महीने तक संगम चारों शो हाउसफुल चली थी, एंड दैट वाज द बिगनिंग ऑफ हिंदी सिनेमा इन लंदन इन 1965 विराज कपूर संगम। बट द प्रॉब्लम इज दैट द वन इंटरेस्टिंग स्टोरी इज दैट जीपी हिंदुजा टोल्ड मी दैट मेनी राज कपूर, सुनील दत्त, नरगिस, दिलीप कुमार, मनोज कुमार, हाँ, एंड वन थिंग दैट द पिलग्रिमेज टू मक्का फिल्म इज वॉइस ओवर बाय दिलीप कुमार, आवर लीजेंडरी एक्टर दिलीप कुमार ने वॉइस ओवर किया था पिलग्रिमेज टू मक्का फिल्म को, एंड कट टू द राज कपूर जर्नी इन ईरान, एंड आफ्टर दैट राज कपूर बिकम वेरी पॉपुलर, एज पॉपुलर लाइक रशियन प्रेसिडेंट इन सोवियत यूनियन आफ्टर दैट। And that time, Srichand Hinduja convinced Raj Kapoor to come to Tehran. And that time there was a flight, not direct flight from Delhi to Tehran. It was from Delhi to Karachi and Karachi to Tehran. And that time Raj Kapoor was reluctant, very reluctant to go to Tehran. But he agreed, and very, very, after a lot of efforts, he went to Tehran. And many times he went to Tehran. And in the Museum of Cinema in Tehran, there were so many pictures, Raj Kapoor pictures, being immortals pictures are shown in Museum of Tehran. And even in Nargis and Bajanti Mala, they are in this museum, they are in with Elizabeth Taylor and Ingrid Bergman, the actress of Hollywood. And it's the very, very pride moment for Indian cinema those days and history of Indian cinema that Iranian respected. And that time, the most of the Afghani students and Afghanis, and after the resurgence of Taliban also, the many Afghani students like Indian films in Tehran, Iran. And they ridicule and they already wo mazak udate the is tarah se ki Bharati Hindi filmon mein एक पेड़ जो है, ट्री वाज द एसेंशियल कैरेक्टर, एक पेड़ एक चरित्र होता था जिसको जिसके चारों ओर हीरो हीरोइन नाचते गाते थे। और चूंकि हमारे यहाँ 18 रील की फिल्में बनती थी, लेकिन ईरान में छोटी फिल्मों का रिवाज था, तो वो उसको कट करके 11 रील में बनाना पड़ता था। और आखिरी फिल्म जो, और उसमें देखिए 72 में वहीदा रहमान को लेकर एक फिल्म बनाई गई थी ईरान में, जिसमें संजीव कुमार ने और फरदीन और संजीव कुमार और एक और रजा ने, हाँ, दोनों ने मिलकर भाइयों का रोल किया था। उस फिल्म का नाम था सुबह शाम। इंडिया में वो फिल्म अलक्षित रही, लेकिन ईरान में खूब चली थी। ईरान में जो आखिरी फिल्म ईरानियन एक्टर फरदीन रजा फरदीन को लेकर और दिया मिर्जा को लेकर बनी थी, उसका नाम है नमस्ते मुंबई। नमस्ते मुंबई इन 2016। नमस्ते मुंबई वाज प्रोड्यूस्ड बाय मुरली छाबड़िया और फ्रेंड, who is also now in Iran, and it's huge success in Tehran, 2016. It's the last film, last Hindi film went to Iran that time. So cut to the point that the Raj Kapoor visits to Tehran.
And Mera Naam Joker and this Sangam. Sangam was, I think, four hour very lengthy films. And GP Hinduja sat on the editing table and it's cut to the four hours to the reduce the film 2 hours. उन्होंने उस 4 घंटे की फिल्म को एडिट करके 2 घंटे में बना दिया. और श्रीचंद हिंदुजा को यहाँ फोन किया बॉम्बे की राज कपूर को ले आओ. और उनके दिल की धुकधुकी, he was very scared that राज कपूर तो नाराज हो जाएंगे और फिल्म में वो तो इतना काट दिया मैंने बिना उनसे पूछे. तेहरान में जब प्रीमियर हुआ राज कपूर आराम से विस्की पीते रहे थिएटर में बैठकर ऊपर, उनको दे दी गई थी और देखते रहे. जीपी हिंदुजा और सारे लोग डरे हुए थे कि जैसे ही फिल्म खत्म होगी राज कपूर शाउट अबाउट टू स्वाइप. लेकिन राज कपूर ने फिल्म देखने के बाद उस मास्टर एडिटिंग को बहुत कंसीडर किया था और उन्होंने गोपीचंद हिंदुजा को गले लगाया और कहा कि जीपी यू डिड मिराकल, नाउ आई कैन अंडरस्टैंड. और उसके बाद से गोपीचंद हिंदुजा और राज कपूर में दोस्ती बहुत बड़ी हो गई. और बाद में जब मेरा नाम जोकर को पहली बार राज कपूर ने उनको दिखाया था लंदन में, तो उन्होंने बता दिया था कि ये फिल्म सुपर फ्लॉप होने जा रही है क्योंकि ये फिल्म बहुत लंबी है और ये चलेगी नहीं. बाद में राज कपूर को उसका एहसास हुआ तब उन्होंने राज कपूर ने बॉबी बनाई थी. अब ईरान में जब उतनी सारी फिल्में जा रही थी, इस वर्ल्ड वाइड इस तरह की ये लोग करते जा रहे थे, तो उसमें एक बहुत बड़ा किस्सा है सुनील दत्त और नरगिस का. मदर इंडिया रिलीज हो रही थी तेहरान में और उस जमाने में राज कपूर की फिल्मों के कारण, ड्यू टू राज कपूर फिल्म, नरगिस वाज द बिग हिट इन ईरानियन ऑडियंस. एंड सुनील दत्त, नोबडी नोज सुनील दत्त दैट टाइम एंड दे वर मैरिड आफ्टर द फिल्म यू जस्ट नो मदर इंडिया. एंड देन दे वेंट टू द सिनेमा थिएटर एंड द ह्यूज ऑडियंस वाज ग्रीटिंग ओनली नरगिस. And Sunil Dutt felt a little bit demoralized that nobody was asking for autograph because nobody seen in Sunil Dutt before Mother India. तो उसके बाद इनको श्रीचंद हिंदुजा के साथ बिठाया गया ऊपर बॉक्स में और वहां पर इनको सब बैठाया गया, बातचीत करते रहे ताकि उनको इंगेज कर सके और नरगिस अपना ऑडियंस से मिल उल कर. लेकिन जब फिल्म खत्म हुई मदर इंडिया, तब लोगों को सुनील दत्त जी का महत्व पता चला, इम्पोर्टेंस पता चला कि वो कितने इम्पोर्टेंट बड़े एक्टर थे. और उस जमाने में जितने भी ईरान के जो लोग थे, और ये आप देखिए कि एक ये कब तक सिलसिला चला, ये ईरान में जब इस्लामिक रिवोल्यूशन हुआ 1979 में, तब एक थिएटर को जला दिया गया था और उसमें 400 लोग मारे गए थे और उसके बाद ये सिलसिला लगभग खत्म हो गया. उसके बाद इक्का दुक्का फिल्में चलती थी इक्का दुक्का, क्योंकि उसके बाद हिंदुजा इंडस्ट्री को पहले से ही शाह ने बता दिया था, हिंदुजा फैमिली को, और इन लोगों को थोड़ा सा एहसास भी हो गया था कि अब ईरान में रुकना और टिकना मुश्किल है क्योंकि ईरान बदल रहा था पॉलिटिकली. और उसके बाद फिर उन लोगों ने अपना दफ्तर लंदन में शिफ्ट किया और सिनेमा के, और इनका बिजनेस बहुत बड़ा हो गया था. नाउ हिंदुजा फैमिली आर हिंदुजा जीपी हिंदुजा एजेंसी चंद हिंदुजा आर द रिचेस्ट यूके सिटीजन, रिचेस्ट इन यूके, और 148 कंट्रीज में इनका बिजनेस है और 100 कंट्रीज में इनका कारोबार है, पावर में, एनर्जी में, बैंकिंग में, बहुत सारे चीजें में. तो अब उनको लगा कि सिनेमा में टाइम बहुत लगता है क्योंकि इन चाइल्डहुड ये लोग क्या करते थे कि मॉर्निंग शिफ्ट के कॉलेज में कॉमर्स बीकॉम पढ़ने जाते थे बॉम्बे में, और उसके बाद 11 बजे से वो दफ्तर में काम करते थे और 7 बजे शाम से वो अपने चरनी रोड के फिल्म वाले ऑफिस में आ जाते थे. तो आप देखिए कि ये कितनी बड़ी मेहनत थी कि 3 शिफ्टों में जिंदगी को जीना, एक अपनी स्टडी करना मॉर्निंग में, दिन में अपना देखना संभालना और शाम में जाकर फिल्मों में वहां काम करना. और उस समय जैसे ये गिरधर हिंदुजा के बड़े बेटे थे धर्म हिंदुजा जी की भी सैडली ही डाइड, करण जौहर की जो कंपनी है धर्मा प्रोडक्शंस गिरधर हिंदुजा के बेटे धर्म हिंदुजा के नाम पर है. नवकेतन फिल्म्स को इन लोगों ने देवानंद को बहुत सपोर्ट किया और बहुत मदद की उस जमाने में. कोई भी उस जमाने में, चाहे ईरान लंदन में, 80s में जब ये लंदन में सेटल हो गए, तो लंदन में सारे हमारे हिंदुस्तान का कोई भी एक्टर और वो नहीं है जिसने जाकर उनको मदद नहीं, जैसे मनोज कुमार की पूर्व और पश्चिम बन रही थी,
मनोज कुमार उपकार से और जिसते बाकी जो मनोज कुमार की फिल्में थी वो ईरान में बड़ी सुपरहिट थी और मनोज कुमार से इनके बहुत गहरे रिश्ते थे। मनोज कुमार को हवाई जहाज से फोबिया था। मनोज कुमार जिंदगी में पहली बार हवाई जहाज में चढ़े थे जब लंदन में उनको शूटिंग करनी थी पूरब और पश्चिम में, चूंकि हिंदुजाज ने अरेंज की थी उनकी शूटिंग को। मनोज कुमार ने पिछले दिनों मुझे बताया भी था ये सब कहानियां कि कैसे पूरब और पश्चिम बनी और कैसे ये हुआ। बाद में जब रिचर्ड एटनबरा से इन लोगों ने गांधी फिल्म के लिए कॉन्ट्रैक्ट किया तो उस समय भारत सरकार ने इनको कहा कि गांधी चूंकि फादर ऑफ द नेशन है, राष्ट्रपिता हैं और हमारे देश की प्रतिष्ठा का सवाल है, तो आप लोग गांधी फिल्म को प्रोड्यूस प्रोडक्शन का राइट छोड़ दीजिए और एनएफडीसी इसको बनाएगी। तो एनएफडीसी नया नया बना ही था और एनएफडीसी उसी समय नया बना था और लेडी उनकी वो थी एमडी थी और उनसे इन लोगों ने कहा कि ठीक है कि हम देश हित में इसको गांधी फिल्म को उसको दे देते हैं। बाद में जब अशोक हिंदुजा की बेटी अंबिका हिंदुजा ने तीन पत्ती प्रोड्यूस की लीना जादव की फिल्म, तो उसी जमाने के कॉन्ट्रैक्ट थे बेन किंग्सले थे जिसने अमिताभ बच्चन के साथ उसमें काम किया था। और इसमें फिर मैं अभी चूंकि यहाँ ग्लोबल जर्नी में तीन चार चीजों की ओर अभी बात कर लूं फिर मैं वापस वो हिंदी बाजी। अच्छा, हिंदी बाजी जो ईरान की हुई थी और जो सिनेमा दोस्ती हुई थी और जिस तरह से वो लोग उनका बिजनेस चला था और ये एक कल्चरल एक्सचेंज था। आज हम देखते हैं कि वर्ल्ड लेवल पर ईरानियन सिनेमा बूस्ट कर गया है, बहुत बड़ा कर गया थे। इस ईरानियन सिनेमा को जो मेन बूस्टिंग मिली थी 50s में 60s में वो इंडियन सिनेमा से, हिंदी सिनेमा ने ईरानियन सिनेमा को वहाँ बहुत बड़ा सपोर्ट किया था, बूस्टिंग की थी टेक्नोलॉजी के मामले में, चीजों के मामले में। अभी एक जेन टीवी, दिस इज द टर्किश चैनल टीवी चैनल जेन टीवी ऑफर्स बॉलीवुड फिल्म अराउंड दिस वर्ल्ड, दिस मुस्लिम वर्ल्ड। और जेन टीवी इज इलीगल इन टर्की बट इट ऑफर, जेन टीवी ऑफर्स इन ईरान, अफगानिस्तान, इराक एंड मिडिल ईस्ट, दे आर शोइंग द फिल्म्स। नेक्स्ट थिंग दैट व्हेन आई वाज सेंट टू बर्लिन इन 2012 में मुझे मेरे मित्र मनोज श्रीवास्तव जा नहीं पाए थे तो उन्होंने असिस्टेंट डायरेक्टर बनाकर बर्लिन इंडियन फिल्म फेस्टिवल में भेजा था और वहाँ बाबिलोन सिनेमा में हम लोगों ने एक बहुत बड़ा फिल्म फेस्टिवल किया था, इंडियन फिल्म फेस्टिवल इन बर्लिन। वहीं मुझे पता चला कि जर्मनी में स्टुटगार्ट है और स्टीफन है एक हमारे दोस्त वहाँ जर्मनी में, और वो स्टीफन बाबिलोन में हर महीने एक ही बॉलीवुड की हिंदी फिल्म रिलीज करते हैं और उसमें कई फिल्में जर्मन में डब करके रिलीज की जाती हैं। अब जैसे मैंने कभी खुशी कभी गम, एक बार हमारे दोस्त हैं, माय फ्रेंड हाइंज बर्नर वेस्लर, ही इज प्रोफेसर ऑफ इंडोलॉजी इन उपसला यूनिवर्सिटी स्वीडन, वेयर उपसला यूनिवर्सिटी इन स्वीडन आल्सो डिड अ फिल्म फेस्टिवल एंड दे स्टार्टेड, देन ही गेव अ लेक्चर एंड ही शोड सम क्लिप्स, वीडियो क्लिप्स जिसमें अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान जर्मन बोल रहे हैं और सारे ये सब जैसे दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे और ये काजोल और ये सब अमरीश पुरी सब जर्मन बोल रहे हैं। तो जर्मनी में एक बड़ा मार्केट इंडियन हिंदी सिनेमा का बहुत डेवलप हुआ था लेट, बाद में, बहुत बाद में। और उसी तरह से नसरुल्ला कुरैशी इज वन ऑफ माय फ्रेंड एंड ही इज बेस्ड इन ओस्लो एंड ही इज डूइंग बॉलीवुड फिल्म फेस्टिवल लास्ट 13 ईयर्स रेगुलरली। सलमान खान वेंट देयर एंड इनॉग्रेटेड इन हिज फेस्टिवल। मेनी ऑफ द सुनील शेट्टी एंड दिस अब मेनी और फिल्म स्टार्स, अब्बास मस्तान हुसैन एंड तिग्मांशु धूलिया, साई कबीर एंड अनूप जलोटा, मेनी ऑफ द फिल्म पर्सनालिटीज विजिटेड, हेमा मालिनी ऑल्सो वेंट टू एंड अदर वेरी फिट पीपुल, वो जाते रहते हैं ओस्लो में। ओस्लो में बॉलीवुड फेस्टिवल सेप्टेम्बर में होता है और वो फिल्म डिस्ट्रीब्यूशन का भी बिजनेस करते हैं और हिंदी फिल्मों को सब टाइटल के साथ ओस्लो में, नॉर्वे में उसके सिनेमा घरों में रिलीज करते हैं। उसी तरह से इधर बहुत सारे फिल्म फेस्टिवल, इंडियन फिल्म फेस्टिवल शुरू हुए हैं जैसे लॉस एंजल्स का हुआ है, लेकिन अमेरिका में उस तरह का बिजनेस इंडियन फिल्मों का उतना बड़ा नहीं हो पाया है। इंग्लैंड में थोड़ा बहुत है लेकिन चूंकि वो, अब ईरान में तो क्या होता था कि वो फारसी में रिलीज होती थी फिल्में तो कमर्शियली उसका बड़ा नेटवर्क था। अब ये अरब वर्ल्ड में जैसे अरबी में रिलीज होते, अरबी मान लीजिए, अरबी और फारसी दो भाषाएं थी जो बहुत बड़े ऑडियंस को कैच करती थी,
जिसमें यदि आप देखें तो हमारा जो हिंदी सिनेमा है इसमें जो जैसे सलमान खान की फिल्में हैं, आमिर खान की हैं, शाहरुख की हैं, बाकी और सब फिल्में हैं, ये सब कमर्शियल ब्लॉकबस्टर जो जाती हैं उसको एनआरआईज देखते हैं, उसको वहां की ऑडियंस बहुत कम देखती है। उसमें एकमात्र सत्यजीत रे के बाद मेनी टाइम्स आई सेड दिस स्टेटमेंट विथ वेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी दैट आफ्टर सत्यजीत रे अनुराग कश्यप इज द मोस्ट पॉपुलर फिल्म मेकर फॉर आवर न्यू वर्ल्ड ऑल अराउंड द ग्लोब। आई थिंक ही आई एम नॉट डूइंग एनी कंपेरिजन विथ अनुराग कश्यप एंड सत्यजीत रे, बट आई सीन मेनी टाइम्स इन कान हिज फिल्म वॉज शोन इन डायरेक्टर्स फोर्टनाइट, रमन राव विथ नवाजुद्दीन सिद्दीकी एंड ऑल, एंड 1 किलोमीटर लॉन्ग लाइन ऑफ यूरोपियन ऑडियंस एंड द यूरोपियन एंड फ्रेंच मीडिया, इटालियन एंड फ्रेंच मीडिया ऑलवेज मैड बिकम मैड टू कैच अनुराग कश्यप बिकॉज ही क्रिएटेड हिज मार्केट थ्रू हिज द फिल्म ब्लैक फ्राइडे। ही मेड ब्लैक फ्राइडे को कुछ प्रॉब्लम हो गई थी यहाँ हिंदुस्तान में रिलीज होने में, वो 3 साल बाद बनी है जो कि एक बुक पर है आप जानते हैं। तो ब्लैक फ्राइडे इसलिए नेटफ्लिक्स और दुनिया भर के जितने भी फिल्म प्रोड्यूसर्स हैं उसके लिए अनुराग कश्यप एक हॉट केक है यहाँ के लिए। तो उसमें उन्होंने अपनी ब्लैक फ्राइडे की 5,000 DVD तैयार की, ये बात अनुराग कश्यप ने ही मुझे बताई थी कि, और उन्होंने यूरोप के मार्केट में फेंक दिया उसको, और ब्लैक फ्राइडे वन ऑफ हिज बेस्ट फिल्म, आई कंसिडर ब्लैक फ्राइडे एंड दे वुड बी द बेस्ट फिल्म, तो वो उसको मुफ्त में दे दिया और उससे उनका सारा कुछ उन्होंने अपनी स्ट्रेटजी की। और वो इसलिए नौजवानों के लिए द न्यू यंग फिल्म मेकर अनुराग कश्यप का स्लोगन है कि आप अपनी फिल्म बनाइए, एक मोटर सिनेमा या कोई प्रोजेक्टर लीजिए, स्क्रीन लीजिए और 20 लाख लोगों को फिल्म दिखा दीजिए, आपका काम हो जाएगा। तो अब जैसे OTT प्लेटफॉर्म और बहुत सारी चीजों पर हमारा इंडियन सिनेमा आया है तो उस तरह से वहां यह सब हुआ था। फिर आते हैं हम, देखिए जब प्रकाश हिंदुजा यहाँ पर, अशोक हिंदुजा पर, हिंदुजा फैमिली, अगेन वी कम टू द हिंदुजा फैमिली एंड और द 1200 फिल्म्स, द मोस्ट कोई भी फिल्म का नाम लीजिए उस जमाने की किसी भी अच्छी फिल्म का जो 55 से लेकर और 85 के बीच में बनी हो, और किसी भी बड़े स्टार का नाम लीजिए आप, वो सारी फिल्में उस यूरोप में और बहुत सारी जगहों पर रिलीज की गई, कमर्शियली राइट्स खरीद कर प्रिंट पर रिलीज की गई। उस समय डिजिटल प्लेटफॉर्म नहीं आया था और डिजिटल मोड टेक्नोलॉजी से फिल्में नहीं बनती थी, और उसमें जैसे कि कोई भी, उस समय एक कहावत कही जाती थी कि यदि कोई हिंदी फिल्म ईरान में और इजिप्ट में जा नहीं रही है तो उस फिल्म का क्या मतलब है, मैंने ये सरप्राइज किया जाता था, आश्चर्य किया जाता था, पीपुल सरप्राइज हाउ दिस फिल्म इज नॉट कमिंग टू ईरान, और इतना सारा ये नेटवर्क वहां फैला और इतना सारा मार्केट था। अभी अभी के दौर में इस्लामिक रिवॉल्यूशन के बाद और बाद में, अच्छा इसकी एक वजह और थी जो ये वजह है मुझे मुरली छाबड़िया और प्रकाश हिंदुजा बताते हैं कि ईरानियों का, ईरानी पीपुल आर वेरी वेरी मच अगेंस्ट अगेंस्ट टू अगेंस्ट विद अमेरिका, यूनाइटेड स्टेट्स। और व्हेन आई वाज इनवाइटेड बाय द प्रेसिडेंट ऑफ ईरान इन 2012, मिस्टर अहमदीनेजाद वाज द प्रेसिडेंट एंड ए लॉट ऑफ एक्टिविस्ट एंड फिल्म मेकर अराउंड द ग्लोब दे इनवाइटेड एंड दे वांटेड टू क्रिएट अवेयरनेस और ए कैंपेन अगेंस्ट हॉलीवुड सिनेमा फॉर द एशिया। एंड ईरानियन एम्बेसडर ऑल्सो आस्क्ड मी इन दिल्ली दैट टेल मी हाउ हॉलीवुड इज डिस्ट्रॉइंग द एशियन कल्चर इन सिनेमा एंड दे आर, बट आई ऑलवेज प्रपोज टू द प्रेसिडेंट ऑफ ईरान that sir united state government is another same thing and united states film lovers are another thing, like dekhiye ki america ke khilaf bhi jo noam chomsky ne to hamesha america ke khilaf american universities ne mein jo freedom of expression hai aur jo sari cheeze hai wo wahan ke awareness ke karan hai। aur fir main yahan par ek baat aur do baaton ki aur zikr karna chahunga jo mujhe pehle karna chahiye tha। in 192016 2016, Ken Loach got the Palme d'Or in Cannes Film Festival for his film I, Daniel Black, and when he came to the get the prize in Grand Theatre Lumiere, a very prestigious function, and he said in his speech that, and I quote many times this his speech, that this is right time to say the other world is possible
the present economic order is inhuman and against our world, because the total capitalist, the total civilization is based on only capital and technology, and it ignores the human dignity and human labors. And this time of coronavirus, we are watching this, that the total civilization is how it's going to collapse. And the same thing, that one black killed by a white policeman in America, and now it's United States is burning, all the burning. And I must remember the film in 1915, the Griffith films, Birth of a Nation. And that time, Birth of a Nation, and first time in the world, censor board was established. And the Supreme Court banned this film, Birth of the Nation, among the 11 states of United States, region of United States, because there are just huge rights between white and blacks, that the film depicts that the total, the glossy civilization is made out of the killings, the looting, and the suppression of the black people. And now, the 2 years back, the Spike Lee, a black filmmaker from United States, got special jury award for his film, Black Klansman, in Cannes Film Festival. And Black Klansman, and the story, how filmmaker predict the future. And Spike Lee, while getting the award in Cannes Film Festival, and in Grand Theater Lumiere, I remember he told the total America is on the bomb, on the fire, and it will explosion will be in future, near future, because the growing tendency and clashes between white and blacks is suddenly very high in America. 2-3 years back, Spike Lee told that thing. And now we are watching how filmmakers may be visionary about that. And the same story, that the Black Klansman, a police a group in a city, and some insurgency and some protest by black people. And Black Klansman is the black and working with the white police people. And many the mix, because American society and American structure, the black and white are mixed and they are working together. And he wants to, in the film, he tried to save black people by the police firing and by the police appraisal. वो police की torture और सबसे उसको रणनीति से strategy से बताता है black plans मानता है. और फिर एक इनारितु की बात करूँगा. कल मैंने इनारितु का एक I was the interview of इनारितु. इनारितु was the president of the jury in Cannes. And Spike Lee was this year, suddenly Cannes is not happening, but Spike Lee selected as the jury of the president in Cannes Film Festival this year. And Thierry Frémaux, the director of the Cannes Film Festival, wish that we will have Spike Lee next year in 2021 as jury of the president in Cannes Film Festival. Inarritu told in his award ceremony speech last year that our politicians are creating a myth, a lie, and they assume that the people should believe it. And the democracy all around the globe is shrinking due to lack of the vision in our politicians. And what we are watching today worldwide, the lack of the vision in our modern politics, how they ignore the human dignity. And all over the world, I always am telling that our world cinema is the declaration of the freedom of human dignity, is the human freedom. And all the major festivals of Cannes, Berlin, Venice, and Busan, and all the major Sundance also, they are standing with the people who are fighting for the dignity of humanity and the freedom of the individuals. That's the point. And then come to Hindi Baji in Iran. I am slightly deviating due to because I have no notes in front of me. So in London, in United States, in Australia, in Canada, most of the Punjabi filmmakers are doing very good. And some of them are very popular in Europe, like Gurvinder Singh. His films in 2015 Gurvinder Singh's film Chauthi Koot, fourth direction, screened in uncertain regard section.
And that year also Neeraj Ghaiwan Masaan, Screen Masaan got 2 awards in Cannes Film Festival in Uncertain Regard. And Amit Datta is the very young talented filmmaker, is very famous in Europe, Italy, France and others. They are supporting and they are funding their films. And nowadays, certainly Irfan Khan was the last actor who got critical acclaim as well as the box office acclaim and money-wise also, and he was the international in true sense. Now, the total in Russia, come to the Russia, Soviet Union now. Soviet Union, when Raj Kapoor and Mithun Chakravarti, they are the famous superstar that time, and many people, many journalists, Russian journalists, quoted and wrote in their articles, I visited Moscow and I visited those places where Raj Kapoor's film screened. And Moscow, and they told that their Raj Kapoor's popularity is equal to Soviet Union president that time. And it, a whole generation of 80s grown with the disco dancer, the Mithun Chakravarti, and he is the great legend. My friend Sarfaraz Alam and his company Kantemir and Indian government did a contract nowadays to revive the glorious past and glorious relationship between India and Russia in filmmaking. And after that, we established in People's Friendly University in Moscow the Indian Hindi Indian Film Festival, mostly the Hindi Film Festival, but we mention it Indian Film Festival Moscow, Russia. And then in 2012 also, and we took the Imtiaz Ali and we did the retrospection of Imtiaz Ali's film. And it is surprisingly, Sarfaraz Alam did so hard work that in Moscow, he set up a studio and he dubbed all Imtiaz Ali's films, Kal Aaj Kal, and this Jab We Met, and Highway. And Mohit Chauhan was also with him. And we watching the dialogue, all the dialects of Imtiaz Ali films in Russian language. And people were so mad. Thousands of students, thousands of young audience received and on Imtiaz Ali's films in 2007. And Kantemir, and then the Sujit Sarkar started shooting in each Hindi film with Vicky Kaushal in St. Petersburg. And our present government did a treaty with Russian government, and they want to regain, they want to restart the all the market. They explore, they have the, all the technology, like the Lenin and Stalin eras. The Russians are very much high in technology there in filmmaking. And we also remember the Eisenstein and this Andrei Tarkovsky, and then others. Moscow doesn't believe in tears, that most of the film. But and Ali Baba, Chalis Chor, Dharmendra and Hema Malini, and Ajuba with Amitabh Bachchan, there may be some certain co-productions between Russia and India. And they are, it is. So the Russia is now growing to Indian cinema and Hindi cinema, basically Hindi cinema. Manoj Srivastav told once that in Europe is obsessed with the Second World War. And all the film noir genre that after the Depression, very great Depression in after Second World War in Europe, and that film noir is the genre that film students knows, the film noir genre in Germany, France, and Eastern European countries. They are obsessed with the Second World War, and they are still making the films on the suppression, first suppression and killings and violence and all the trauma created by Hitler and Nazis, fascist Mussolini, and then after the Soviet era, after the communist region, that you see the Christian Mungiu films, that is very famous, 4 months, 3 weeks, and 2 days. It's the Ceausescu's communist region and the issue of aversion. Like another film, Venice, John Jakub Kolski, and other all the films, and Andrei Vazda's last film, that the After Image. And Andrei Vazda, he never forget that Stalin was the main weapon to kill his father. And there was so many clashes in Eastern Europe. Then Manoj Srivastav told that
Nowadays, all the European cinema involved in the tragic cinema and filmmaking. Now the Khushnuma cinema, the happy ending films, provides the hope of the life and some entertainment, amusement, and fascination. So the Hindi Bollywood films create a huge fascination and amusement among the Europeans now. And in dancing and singing, like when I asked Gopichand Hinduja that what you did with the songs and dances when you released in Iran and the films, but they told that we didn't dub the dances and songs. उन लोगों ने गीतों को वैसे ही रखने, जैसे दोस्ती में कोई जब राह न पाए मेरे साथ आए, या जो प्यासा फिल्म जब रिलीज की उन लोगों ने जिसमें सारे गुरुदत्त के और मोहम्मद रफी के गीत, और मदर इंडिया में दुनिया में हम आए हैं तो जीना ही पड़ेगा, तो वो उसको उन्होंने फारसी में सबटाइटलिंग की उसकी, गीतों को रहने दिया उसी तरह से. जब मैं ईरान में 2012 में गया था तो वहां सरफराज थे, सरफराज आलम की फिल्म चौकेर पानी थी और कई और लोगों की फिल्में थी वहां, और ईरान में जैसे पोलैंड के फिल्में थी वो सब, तो वो देखा कि दो दो घंटे की फिल्में, तीन तीन घंटे की फिल्में ईरानियन सेंसर बोर्ड ने काट कर 30 मिनट 35 मिनट 40 मिनट की कर दिया, और ये सारे लोग अपना पैर पटक रहे थे और मुझसे आकर रो रहे थे, कह रहे थे कि ये क्या कर दिया, मेरी फिल्म नष्ट कर दी. क्योंकि ईरान का सेंसर बोर्ड इतना स्ट्रिक्ट है इस जमाने में, ये उस जमाने में नहीं था. ईरान वॉज द वन ऑफ द मोस्ट प्रोग्रेसिव कंट्री दैट टाइम. और उस समय एक मजेदार किस्सा होता था कि जो पार्टियां होती थी सिनेमा घरों में, जैसे हिंदुजाज वो करते थे कि एक शो वो इंडियन डिप्लोमेट के लिए और इंडियन ऑडियंस के लिए मुफ्त में ओपनिंग जो वो लोग करते थे, जो प्रीमियर शो करते थे उसमें विथ ब्रेकफास्ट एंड सम ड्रिंक्स एंड अदर्स, तो वो मुफ्त में होता था फर्स्ट शो, प्रीमियर शो जो हिंदुजा करते थे तेहरान में, और उसमें वो सबको दिखाते थे, खिलाते पिलाते थे. तो उन लोगों का स्ट्रिक्ट था कि वो वेजिटेरियन है और नॉनवेज छूते तक नहीं, यहाँ तक शाह के, शाह को भी, जैसे कि गोपीचंद हिंदुजा मुझे बताते हैं कि उस जमाने में जब वो आए थे राष्ट्रपति राधा कृष्णन, तो राष्ट्रपति राधा कृष्णन शाह के वहाँ मेहमान थे ईरान में, तो उनके लिए वेजिटेरियन खाना इनके घर से आता था, और ईरान के शाह भी गोपीचंद हिंदुजा का घर आते थे, हिंदुजा के घर जब फिल्म देखे, तो उनको पूछा जाता था कि आपको किस चीज से एलर्जी है, और वो वेजिटेरियन खाना सर्व होता था. तो ईरान के शाह ने काफी वेजिटेरियन खानों का लुत्फ उठाया उस दौर में, और उस जमाने में ईरानियन ने हिंदुजा फैमिली के भोज में और हिंदुजा फैमिली के जितने सिनेमा के इवेंट थे उसमें मोस्ट ऑफ द ईरानियन टेस्ट वेजिटेरियन फूड ड्यूरिंग दिस फिल्म इवेंट ऑर्गेनाइज्ड बाय एंड फीस्ट ऑर्गेनाइज्ड बाय हिंदुजा. और ये लोग ने सबसे कंट्रैक्ट, जैसे एक मिले थे सुभाष शर्मा, उनकी फिल्म थी सुहाग. सुहाग एक मल्टी स्टारर शशि कपूर अमिताभ बच्चन की बहुत सुपर हिट फिल्म थी जिसको हिंदुजा ने फिनांस किया था और उन्होंने सुभाष शर्मा ने उसको प्रोड्यूस किया था, और उसकी उसकी बहुत सुपर हिट किस्से वहाँ बताए जाते हैं. उसी तरह से गाइड, देवानंद की गाइड, गाइड के इतने किस्से बताए जाते हैं. उसी तरह से आप कोई भी फिल्म उस जमाने के ले लीजिए तो वो सारा कुछ चलता था. अब थोड़ी सी बातचीत हम लोग उसमें करते हैं इसके बारे में कि ये कैसे ये नेटवर्क को रिवाइव किया जा सकता है, और ये इसलिए कर सकते हैं कि हम यदि ट्रीटी करें और हम अपनी उस टेरिटरी को देखें. एक तो ये माना जाता था, मैंने जब प्रेसिडेंट अहमदीनेजाद से कहा था कि हम लोग आर्यंस हैं और आर्यन का जो स्रोत ओरियंस ओरिजिन्स ऑफ द इंडियन आर्यंस वी कंसीडर वी केम फ्रॉम ईरान, तो ईरान और हमारे देश के बीच और मिडिल ईस्ट और हमारे देश अरब से हमारे इतने अच्छे संबंध थे, और लेबनान जॉर्डन मोरक्को और उन सब देशों से हमारे बहुत अच्छे संबंध थे, और हमारी हिंदी फिल्में वहाँ काफ़ी अच्छी चलती थी. यदि हम इनको कर दें, जैसे अभी हाल में जो बाहुबली का एक्सपेरिमेंट हुआ था, बाहुबली के हिंदी फिल्में, लेकिन मुझे लगता है कि बाहुबली को जो वर्ल्ड वाइड सफलता मिली है वो शायद तेलुगु और तमिल वर्सन की मिली, शायद हिंदी फिल्में बाहुबली हिंदी वर्सन उनका वर्ल्ड वाइड रिलीज नहीं हुआ, या हुआ भी होगा तो कुछ सेक्टर्स में हुआ होगा. और जो विधु विनोद चोपड़ा की थ्री इडियट्स ने चीन में जो कारोबार किया, और चीन में बहुत ह्यूज उनका अमाउंट ऐसे उन लोगों ने किया था, तो
चीन में भी वहां तो क्या है ना कि हमारे यहाँ सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास तो आज तो डिजिटल टेक्नोलॉजी है, सब कुछ है, लेकिन हम एक बड़े लेवल पर अपने फिल्म मार्केट को और फिल्म की ग्रॉस इकोनॉमी को बहुत बढ़ा नहीं पा रहे। आप देखिए कि वर्ल्ड जो ट्रेड है वर्ल्ड सिनेमा का और रेवेन्यू है, उसमें आप हिंदी सिनेमा की बात छोड़ दीजिए, टोटल इंडियन सिनेमा का जो शेयर है वर्ल्ड ट्रेड में इस समय वो 0.5% है, और टोटल मुंबईया सिनेमा का टर्नओवर जो है वो 5,000 करोड़ है, इसी में हम सिमट गए हैं। और उसमें जो सपोर्ट सिस्टम एक होना चाहिए जो कि हमारी इन फिल्मों की मार्केटिंग करे। मैं पुणे फिल्म आर्काइव में आई वॉज रिसर्चिंग ड्यूरिंग दिस बुक एंड आई वॉज स्टडिंग द एडिटोरियल्स ऑफ द टू फिल्म मैगजीन इन नेशनल फिल्म आर्काइव पुणे, फिल्म फेयर एंड माधुरी, ग्रेट मैगजीन ऑफ सिनेमा एंड स्क्रीन, थ्री मैगजीन्स ऑफ सिनेमा, ये तीन सिनेमा की ग्रेट मैगजीन है जो उस समय एक दो टाइम्स ऑफ इंडिया छापती थी, ग्रुप की मैगजीन थी दोनों बंद। फिल्म फेयर अभी चल रही है जैसे तैसे, माधुरी बंद हो गई है हिंदी की, और स्क्रीन भी जैसे तैसे चल रही है या फिर वो भी बंद हो गई होगी। उसके एडिटोरियल्स मैंने पढ़े। उस समय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत कोशिश की कि वो इजिप्ट में, जैसे काहिरा में वो एक डेलीगेशन की बात आई थी कि यहाँ से ले जाया जाए और वहां से लोगों को ले जाया जाए, लेकिन हमारी जो इंडियन ब्यूरोक्रेसी है उसकी लेट लतीफी और जो मुंबईया फिल्म वालों के नखरे थे उनमें पटी ही नहीं। तो लास्ट मोमेंट में जब देवानंद तेहरान से इंडिया आ रहे थे तो लंदन में उनको मैसेज मिलता है देवानंद को, उस एडिटोरियल में लिखा गया है कि आपको कल इजिप्ट जाना है। तो देवानंद कहते हैं मैं कैसे इजिप्ट जा सकता हूँ इतने कम, और एक कई बड़े बड़े फिल्म मेकर्स थे जो अपनी पत्नियों के साथ, आई एम कोटिंग द एडिटोरियल्स ऑफ दोज मैगजीन्स, कि उनको था कि अब उनको टिकट दीजिए। रिजवान अहमद गोवा फिल्म फेस्टिवल को बहुत अच्छे से हेड कर चुके हैं और रिजवान अहमद को पता है कि फिल्म मुंबईया फिल्म वाले कितने कैसे नखरे होते हैं, क्योंकि वो चाहते हैं कि उनकी पत्नी के लिए, उनकी नौकरानी के लिए, उनके बच्चों के लिए बिजनेस क्लास का टिकट हो और ये फैसिलिटी हो, ये सब। तो ये सब शुरू से मुंबईया सिनेमा में रहा है, और वो उस समय भी बहुत सारे डेलीगेशन में हमारे फिल्मों के लोग गवर्नमेंट डेलीगेशन नहीं जा पाए क्योंकि उनकी ऐसी शर्तें थी जिसको हमारी नौकरशाही मान नहीं पा रही थी। तो उसमें इजिप्ट में टोटल फेलियर रहा हमारा, जिस इजिप्ट में हिंदुजा की प्रोड्यूस की हुई फिल्में एक साल साल भर चल रही थी और इतना बड़ा बिजनेस कर रही थी, उसी इजिप्ट में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डेलीगेशन के सारे एफर्ट्स फेलियर रहे। अमेरिका में यूनाइटेड स्टेट्स के साथ कई बार कोलाबरेट करने की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 60s में बहुत कोशिश की। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जिस समय रिसेशन था, आर्थिक मंदी थी 60s 70s में, और उस समय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कई कॉरपोरेशन फंड बनाए थे। उस जमाने में 5,000 करोड़ बहुत होते थे, 5,000 करोड़ क्या, 500 करोड़, 1,000 करोड़ भी बहुत होते थे। लेकिन आप देखिए कि जो बताते हैं कि नसीब मल्टी स्टारर फिल्म बनी थी, नसीब में अमिताभ बच्चन को सबसे ज्यादा पारिश्रमिक हिंदुजा ने दिया था, अशोक हिंदुजा उसको फिनांस कर रहे थे, उसमें अमिताभ बच्चन को केवल 3,75,000 रुपये दिए गए थे, और वो बहुत सस्ते में फिल्म बन जाती थी उस जमाने में। तो वो फिल्म फंडिंग कॉरपोरेशन था वो भी कोलैप्स हो गया। तो जितने भी प्रयास वो बने हिंदी सिनेमा को विदेशों में प्रमोट करने के गवर्नमेंट लेवल पर, वो सब कोलैप्स होते गए, और हिंदुजा ने जहां जहां हाथ डाला, क्योंकि प्रकाश हिंदुजा बताते हैं कि उनका जो बिजनेस मॉडल था वो फुल प्रूफ था, वो अपने पूरे प्रिंट के अधिकार लेते थे, उसमें दो रील इतने रीलें खरीदी जाती थी, उसके ट्रेलर बनते थे, उसके सारे होते थे, और डिस्ट्रीब्यूटर से एडवांस एग्जीबिटर और डिस्ट्रीब्यूटर से एडवांस में पैसे लिए जाते थे, और किसी को उस बिजनेस में आज तक घाटा नहीं हुआ है। और हिंदुजाज ने सारे लीगल, उनके जो बताते हैं सुभाष शर्मा और ये बहुत सारे लोग बताते हैं ये, कि वो लोग लीगल कॉन्ट्रैक्ट करते थे उस सिनेमा में, और वो विश्वास पर, फेथ पर चलता था। वो जमाना था 60s 50s का कि हिंदुस्तानियों पर पूरी दुनिया भरोसा करती थी, उनके बिजनेसमैन पर भरोसा करती थी, तो वो लोग जबान देते थे और जबान का पालन करते थे। तो हिंदुजा ने जितने कॉन्ट्रैक्ट किए, लीगल कॉन्ट्रैक्ट किए, आज तक वो पैसा वसूली के लिए उन्होंने कभी कोर्ट का दरवाजा नहीं खटखटाया। उन्होंने या तो अधिकतर लोगों को माफ कर दिया या अधिकतर लोगों ने को कहा कि चलो बाद में दे देना। और इसी तरह से जैसे सुभाष घई,
सुभाष घई की कई फिल्मों को उन लोगों ने किया, मनमोहन देसाई की लगभग सभी फिल्में, जीपी सिप्पी की लगभग सभी फिल्में, हिंदुजाज ने अधिकतर फिल्मों में पैसा लगाया था, और वो पैसा उस समय आता था और जाता था क्योंकि उनका था। और आप किसी भी मैगजीन में और किसी भी उस समय के एडिटोरियल्स में, और ये कभी किसी पार्टी में नहीं जाते थे, फिल्मी पार्टी में, ही नेवर वेंट टू फिल्मी पार्टी, क्योंकि इनका एक पिताजी का, इनके पिताजी का और इनके पिताजी का था वो अपना अपना तरीका था। जैसे एक बार प्रकाश हिंदुजा बताते हैं कि ये जब इनके पिताजी, सारा तो परमानंद हिंदुजा का खड़ा किया हुआ बिजनेस था दुनिया भर में, तो परमानंद हिंदुजा जो वेजिटेरियन थे, स्ट्रिक्टली वेजिटेरियन है नॉन अल्कोहलिक, तो वो अफगानिस्तान, ईरान और मुस्लिम वर्ल्ड में जाते थे, तो वहां कुछ भी वेजिटेरियन उस जमाने में मिलता ही नहीं था। आप, मैं बात कर रहा हूं 1921 की, 1914 में परमानंद जी बॉम्बे आए थे शिकारपुर से, 1920 में वो ईरान गए थे, और एक साल के भीतर उन्होंने उस जमाने में 1 करोड़ रुपया मुनाफा कमाया था ईरान में, और उसी 1 करोड़ रुपया से हिंदुजा इंडस्ट्री की नींव रखी गई थी। तो उनका कहना था कि इन हिंदी सिनेमा इज एक्सप्रेसिंग द इंडियन कल्चर और इंडियन वैल्यूज, और जिसे मदर इंडिया के बारे में कहा जाता है ना कि मदर इंडिया ऑस्कर में 1 वोट से इसलिए हार गई कि मदर इंडिया का कल्चर और वैल्यू जो था वो अमेरिकन लोग समझ ही नहीं पाए थे कि क्यों वो अपने बेटे को गोली मार देती है और क्यों वो सो नहीं जाती उस सूदखोर लाला के पास अपने बच्चों की जान बचाने के लिए। तो उनका कहना था कि ये, तो वो क्या करते थे कि उस जमाने में एक पुराना कुकर मिलता था, ये अल्युमिनियम का, जिसमें कोयला जलाकर रख देते थे नीचे, और उसके एक हिस्से में पानी में दाल, एक हिस्से में चावल और एक हिस्से में आलू रख देते थे। तो इस तरह से वर्षों परमानंद हिंदुजा ने ये मीट मांस मछली और इस सब से बचने के लिए, उन लोगों के अपने वैल्यूज थे, वैल्यू सिस्टम थे, तो वो, और इसलिए आज भी ये सब भाई। और दूसरा, इन लोगों को हीरोइनों के साथ फोटो खिंचवाने का कोई शौक नहीं था। एक भी, मैं रिसर्च में मैंने गया, एक भी तस्वीरें नहीं है इन लोगों की किसी हीरोइन के साथ, और किसी कभी बाकी हीरो के और उस सबसे दोस्तियों की और शादियों की तस्वीरें हैं, लेकिन एक पूरे बॉलीवुड, कैसे, हाउ बॉलीवुड, हिंदुजा फैमिली एक्चुअली क्रिएटेड दिस बॉलीवुड ऑल अराउंड द वर्ल्ड, इट्स द ह्यूज नंबर फ्रेंड्स, 1200 हिंदी फिल्म्स, I can quote many of the films, I can forget the name of the many of the films, 1200 Hindi films during 54 to 84, they exported all around the globe, and that was created, that is how Bollywood created, Hindujaj created Bollywood film industry around the world, the concept of the Bollywood around the globe, and they created the Hindi Baji in Iran, they created the Hindi Baji in Middle East, and they created the cinema Dosti all around the world. Rizwan, now it's one, ek ghanta ho gaya, ab aap sawal jawab kuch ho to puchhe ya aap se baat. Thank you Ajit ji for such a scintillating talk. It's been really very enriching talk. I am sure, you know, audience ko chhut gaya ho to aap kuch sawal puch sakte hain. Zarur. मेरा एक पहला क्वेश्चन तो आपसे ये है कि एक्चुअली ये जो हिंदी सिनेमा को अब्रॉड ले जाने का, आई थिंक 2-3 एफर्ट साथ साथ चल रहा था पैरेलल। एक जिस एफर्ट का आपने जिक्र किया, एक फैमिली पूरी तरीके से लगी हुई थी सिनेमा को बाहर ले जाने में, और फिर एक 1950s में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फेस्टिवल शुरू कर दिया यहाँ इंडिया में, इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया, जो बॉम्बे से शुरुआत हुई, फिर बाद में डिफरेंट स्टेट्स में ले जाया गया, फिर फाइनली परमानेंटली वो गोवा में शिफ्ट हो गया। तो इसके इससे फेस्टिवल से फायदा क्या हुआ कि जो बाहर की फिल्में थी इंडिया में आना शुरू हुई, और यहाँ की फिल्में को भी बाहर जाने का मौका मिला, जैसे जागते रहो और दो बीघा जमीन जैसी फिल्में फेस्टिवल में शामिल होना शुरू हो गई थी। तो मेरा सवाल है आपसे कि एक तो ये इंडिविजुअल एफर्ट था जो आपने जिक्र किया कि वो ग्लोबल लेवल पे हिंदी सिनेमा को बाहर लेके जा रहे थे, एक दूसरा एफर्ट था कि फिल्म अपने लेवल पे भी फिल्म फेस्टिवल में पार्टिसिपेट होना शुरू हो गई थी, ये दो एफर्ट्स किस तरीके से डिफरेंट थे, अगर ये ऑडियंस को कुछ थोड़ा इसके ऊपर रोशनी डाल पाए तो बहुत अच्छा रहेगा। हाँ, देखिए उसमें हिंदुजाज का मॉडल टोटली कल्चरल, कमर्शियल और बिजनेस मॉडल था। उसमें जो फिल्में जाती थी वो मुनाफा कमाती थी, और उसके हिस्से, मुनाफे के हिस्से सबको मिलते थे।
यानी कि मान लीजिए वो घाटा नहीं होता था, जैसे 1200 फिल्में उन लोगों ने बाहर डिस्ट्रीब्यूट की, तो 1200 फिल्मों के जितने भी प्रोड्यूसर्स थे, फिल्म मेकर्स थे, डायरेक्टर्स थे, उनका पैसा लगता है ना। आप जानते हैं कि लुमियर्स ब्रदर्स की पहली फिल्म से लेकर और आज तक की जो फिल्में बन रही है उसमें पैसा लगता है, तो सिनेमा का पैसे के साथ चोली दामन का रिश्ता है, तो वो होता था। जो हमारे फेस्टिवल में जो फिल्में गई उसमें एक तो फेस्टिवल में बहुत कम फिल्में गई, बहुत ही कम, रेयर। हम 1300-1400 फिल्में यहाँ बनाते थे साल में, अब बनाते हैं। इसकी फेस्टिवल की शुरुआत वेनिस में हुई जब 36 में संत तुकाराम मराठी फिल्म को वेनिस में बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड मिला, वहां से शुरू हुई। फिर नीचा नगर चेतन आनंद की आई और मैंने कान फिल्म फेस्टिवल की स्टडी की तो मैंने देखा कि 10-12 से ज्यादा फिल्में मेन कंपटीशन में कान में गई ही नहीं। 2 बीघा जमीन जरूर गई और गाइड की स्पेशल स्क्रीनिंग हुई थी और सलाम बॉम्बे गई, मीरा नायर की फिल्म गई थी जिसको ऑडियंस चॉइस अवार्ड और सारी चीजें। तो 1952 में फिल्म्स डिवीजन ने प्राइम मिनिस्टर नेहरू की पहल पर हमारे यहाँ इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल शुरू किया, उससे एक बड़ा आदान प्रदान हुआ। लेकिन उन 50 सालों की हिस्ट्री को हम जानें तो जो वो एफर्ट्स हो रहे थे वो सिनेमा को, इंडियन सिनेमा को एक क्रिटिकली एक्लेम्ड दे रहे थे, लेकिन वो पैसा नहीं आ रहा था उनके पास। अडूर गोपाल कृष्णन की कुछ फिल्में हैं, जैसे अडूर गोपाल कृष्णन की फिल्में थी शैडो किल और जिसको निजल पुट्टू, और गौतम घोष की कुछ फिल्में हैं, गौतम घोष को फ्रांस ने बहुत सपोर्ट किया, अडूर गोपाल कृष्णन को फ्रांस ने बहुत सपोर्ट किया, और मुझे अभी ध्यान नहीं आ रहा है कि हिंदी में जो कमर्शियल सिनेमा जिसको हम कहते हैं उसमें किसी विदेशी कंपनी का पैसा लगा। यहाँ तक स्टीवन स्पीलबर्ग से मैंने ये सवाल किया था, यास्ट स्टीवन स्पीलबर्ग इन ए प्रेस कॉन्फ्रेंस इन कान, आई थिंक इन व्हेन ही केम विद द फिल्म BFG, बिग फ्रेंडली जायंट, एक फिल्म स्पीलबर्ग की आउट ऑफ कंपटीशन कान में थी। उन्होंने रिलायंस के साथ 5,000 करोड़ का एक कॉन्ट्रैक्ट किया था, तो रिलायंस ने ही उनमें पैसा लगा था, उनका पैसा उसमें नहीं लगा था। तो हमारे यहाँ जितने भी जैसे अनिल कपूर और बहुत सारे लोग, टॉम क्रूज आए, ये जितने लोग, या स्लम, ये जो लाइफ ऑफ पाई भी फिल्म आप बनी है हमारे यहाँ, और एक और फिल्म, हाँ, जो स्लमडॉग मिलियनेयर जैसे बनी, डैनी बायले ने अपने स्टेटमेंट में कहा है कि इरफान ने उनको पैसे दिलवाए और उस फिल्म को बिक्री में मदद की। तो ऐसे इंसिडेंट्स बहुत कम हैं कि विदेशों का पैसा हमारे यहाँ आया बहुत ज्यादा। आप देखिए OTT प्लेटफॉर्म से आ रहे हैं आप कर, लेकिन OTT प्लेटफॉर्म से विदेशों का फंड पैसा जनरेट होकर थोड़े आ रहा है, वो इंडियंस का पैसा है जो आ रहा है OTT प्लेटफॉर्म पर। हिंदुजाज फैमिली का सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन था कि उन्होंने देश को करोड़ों, माने लाखों डॉलर की विदेशी मुद्रा की कमाई की है। INB मिनिस्ट्री में रिकॉर्ड है कि उन लोगों ने उन 20 सालों में, क्योंकि उस समय तो रूल्स बहुत स्ट्रिक्ट था, तो जो भी पैसा बाहर से हिंदुस्तान आता था वो ऑडिट होता था, उसके रिकॉर्ड होते थे। तो मिडिल ईस्ट, ईरान से, फार ईस्ट, दूर पूर्व से, चाइना से, अमेरिका, कनाडा, सब जगह से जो पैसा था वो आता था हिंदुस्तान में, और उस पैसे का इस्तेमाल फिल्म उद्योग में होता था। फेस्टिवल्स में जो फिल्में जाती हैं वहां से कोई पैसा हिंदुस्तान में आता हो, ये तो आप भी जानते होंगे, उसको क्रिटिकली एक्लेम मिलता है, उस फिल्म मेकर का बड़ा फायदा होता है, वो फिल्में बिक जाती हैं। जैसे पारासाइट फिल्म इस समय वर्ल्ड वाइड हिट कर रही है, जब से उसको एकेडमी अवार्ड मिला है मेन कैटेगरी में, तो पारासाइट सा जो ग्रॉस मनी है, जो थिएटर में रिलीज हुई, जो उसके OTT राइट्स बिके, जो टेलीविजन पर दिखाई गई, वो पैसा साउथ कोरिया में गया और उस कंपनी को गया और जो विदेशी कंपनियां हैं उसमें बटा। हमारे हिंदुस्तान में प्रॉब्लम ये है कि वो पैसा आना चाहिए, और आज के जमाने में जब कोरोना वायरस के बाद के समय की हम बात कर रहे हैं, और बहुत सारे लोग ग्लोबली ये सोच रहे हैं कि जितने भी ग्लोबल OTT प्लेटफॉर्म है वो हमारे यहाँ सपोर्ट करेंगे, तो उनके देशों में ही इकोनॉमी डंप हो गई है, तो पैसा कैसे आएगा। और दूसरी बात, हमारा जो बाद का जो दौर था, जो हिंदुजाज का जो दौर था, उसमें ऑडियंस जो थी सिनेमा की, ग्लोबल ऑडियंस, वो उन देशों के सिटीजन थे, उन लैंग्वेज के सिटीजन थे, वहां की फिल्म फ्रेटर्निटी थी, वहां का मीडिया था, वहां के व्यवसायी और इंडस्ट्रियलिस्ट थे। अब जो हमारे यहाँ पैसा आ रहा है थोड़ा बहुत, जो हिंदी फिल्मों का बाहर से, उसमें नॉन इंडियन ऑडियंस बहुत कम है, बहुत ही कम है।
आप लंदन में हैरो एंड व्हीलस्टोन में सफारी सिनेमा है, वहां मैं अक्सर फिल्में देखने जाता हूँ, वहां मैं देखता हूँ कि ब्रिटिशर्स बहुत कम है उसमें। तो हमारे हिंदुस्तानी भाई बहन जितने दुनिया भर में हैं, गुजराती पंजाबी मोस्टली, वो फिल्में देखते हैं, टिकट कटाते हैं और वो पैसा आता है। ये दोनों में ऐसा फर्क था। गवर्नमेंट, अच्छा, हिंदुजाज ने गवर्नमेंट से कोई बैर मोल नहीं लिया। यदि गवर्नमेंट का सपोर्ट हिंदुजा को नहीं होता तो इतना कुछ नहीं कर पाते। जैसे मोरारजी देसाई को शाह से मिलवाने का श्रेय इनको जाता है। मोरारजी देसाई उस समय प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद भी, और जब वो प्राइम मिनिस्टर नहीं बने थे उसके बाद भी कैबिनेट में थे, तो इन लोगों ने भी इंडियन लीडरशिप को ईरान से जोड़ा बेसिकली, और वो बिजनेस के माध्यम से हुआ। तो जैसे श्रीमती गांधी से इनके बड़े अच्छे संबंध थे, जो भी पॉलिटिशियन, शरद पवार से बहुत अच्छे संबंध थे, तो इन लोगों के बड़े अच्छे संबंध थे। इन्होंने रिश्तों की खेती की पूरी वर्ल्ड वाइड, तो वहां से इन लोगों का, और ये ट्रस्ट करते थे लोगों पर, तो वो पैसा आता था। तो सारे गवर्नमेंट, मैंने गवर्नमेंट अपने से जो काम नहीं कर पा रही थी वो ये लोग गवर्नमेंट के सपोर्ट से कर देते। जी रिजवान, So before I take another question, we have some comments, in fact, wishes from the audience. Akash Mehta says, hi, sir. Then Ajaz Ahmed Dar says, we are thankful to you, Rizwan, sir. Then Kiran Sood says, namaste and hello, Ajit ji. Nirmala Buradia says, hello, Ajit ji. Nirmala appreciates a nice talk by Ajit ji. Alok Kumar is also appreciating the talk. Somen Harsh says, nice to see you, Ajit Rai. Kiran Sood says, excellent talk, Ajit ji. Kiran Sood has one question. She says, one question, please. There is a belief of some people that the Aryans came from Iran. Any historical indication or proof you find in your research or shown in any film? नहीं, ऐसी कोई फिल्म बनी नहीं है जो ईरान से इंडियन कनेक्शन को बताए। उसमें अभी उस तरह का काम हमारे यहाँ हुआ नहीं है। मैंने भी किताबों में पढ़ा था कि आर्यन ईरान से आए थे, और ईरान मुझे बहुत अच्छा लगा था। एक तेहरान में मैंने 16 इंटरव्यू दिए थे, और वो लोग लैंग्वेज के प्रति बहुत पर्टिकुलर हैं। आप देखिए कि यहाँ जी ने और एआर रहमान ने जो कोलैबोरेशन किया माजिद मजीदी से, और जो बियॉन्ड द क्लाउड्स फिल्म माजिद मजीदी ने मुंबई में बनाई, आपने कभी नहीं सुना कि माजिद मजीदी ने एक शब्द अंग्रेजी बोला हो, कभी नहीं पब्लिक स्फेयर्स में। उनके जितने भी इंटरव्यू, जितने भी उनके रिकॉर्डेड टेलीविजन और ऑडियो इंटरव्यू आए, सब वो फारसी में बोलते थे और उसका इंटरप्रिटेशन होता था। तो ईरान में तो एयरपोर्ट पर छोड़कर कहीं मुझे एक अक्षर अंग्रेजी का तेहरान में नहीं दिखाई दिया। हालांकि प्रेसिडेंट अहमदीनेजाद से मैंने कहा कि इंडिया जैसे ही कहा, वो खुशामदीद उन्होंने कहा, और जब मैंने उनसे बात की तो उन्होंने एक शब्द कहा कि वी बिलीव इट, ऐसे, और वो भी वी बिलीव इट उन्होंने फारसी में कहा, उसका जो इंटरप्रेटर था उसने मुझे बताया। वैसे ही रूस के साथ ऐसा है। तो रूस, ईरान और इंडिया और चाइना, ये चार का सिनेमा में यदि टाई अप हो जाए तो हम वर्ल्ड को कर सकते हैं। अब आपको देखें कि क्या हुआ, कैसे ईरान में कैसे हॉलीवुड को एक तरह से बॉलीवुड ने बीट किया था, ये भी एक हिस्ट्री है। गोपीचंद हिंदुजा बताते हैं कि जब रात भर वो सो नहीं पाए थे सारे लोग, कि ये मोला रूस इसको दिखा नहीं रहा है, हॉलीवुड की एक फिल्म लगी हुई थी और उसको उतार कर संगम इनको रिलीज करनी थी, तो उन लोगों ने वहां के हाफिज सिनेमा में बहुत बड़ा, चार गुना बड़ा पोस्टर लगाया। और जब हिंदी सिनेमा ने ईरान में ब्लॉकबस्टर करना शुरू किया तो हॉलीवुड का सिनेमा का कारोबार ही सिमट गया। और रिजवान, आपको याद होगा कि टैक्सी फिल्म जफर पनाही की एक थी, जिस टैक्सी फिल्म में एक सीन है कि एक जफर पनाही खुद उसमें टैक्सी चलाते हैं और तरह तरह के लोगों से मिलते हैं और फिल्म डेवलप होती है। तो टैक्सी में एक है जो पायरेटेड डीवीडीज और सीडी बेचता है, एक आदमी जिसको टैक्सी में बिठाते हैं जफर पनाही, और वो जफर पनाही को हॉलीवुड की फिल्मों की पायरेटेड सीडी बेचना चाहता है और वो इनकार करते हैं। फिर वो नाराज होकर एक जगह टैक्सी रुकवा कर उतर कर चला जाता है। तो अब हिंदी सिनेमा ने जो जगह बनाई वहां ईरान में, उसके पीछे एक ईरानियों का पॉलिटिकली अमेरिका से विरोध भी था। अच्छा, एक हॉलीवुड अमेरिकन वेस्टर्न जो सीरियल थे टेलीविजन के, उससे ईरानी उसको नापसंद करते थे। तो वहां फिर ये हमारा जो बॉलीवुड वेस्टर्न, जिसको आप कह सकते हैं सीरियल, उसकी बड़ी डिमांड थी, जिसको जेन टीवी, तुर्की वाला जेन टीवी उसको दिखा रहा है। जी रिजवान,
जी आई थिंक वेरी वेल सेड. हॉलीवुड का एक अपना मार्केट था नो डाउट एंड दे हैड वेरी कंसंट्रेटेड एफर्ट एक्चुअली. सो हॉलीवुड का नो डाउट कॉन्टेंट भी बहुत अच्छा था टेक्निकली दे वर वेरी गुड और एक पब्लिसिटी का बहुत बड़ा एक पूरा फ्रेमवर्क काम कर रहा था पीछे जिस तरीके से पूरे ग्लोब में उन्होंने अपने सिनेमा को डाला. तो उसी तरीके से जब हमारे पास कॉन्टेंट था इंडिया के पास में तो नो डाउट हमारी सिनेमा सब जगह देखा गया और राज कपूर और नरगिस का बड़ा अच्छा आपने एग्जाम्पल दिया. दे बिकम यू नो इंटरनेशनल स्टार्स जहां पे भी गए इंक्लूडिंग यू नो ईरान रशिया सब जगह. और मैं उसी तरीके से अभी देखता हूँ कि इंडियन सिनेमा जब आप कंटेंट को लेके बाहर जाते हो एग्जांपल थ्री इडियट का आपने जिक्र किया. सो थ्री इडियट यू नो रातों रात चाइना में एक बहुत बड़ी फिल्म बन गई और आमिर खान सॉर्ट ऑफ बिकम ए सुपर स्टार इन इन चाइना. और उसके बाद में फिर शाहरुख खान को भी हम लोगों ने इंट्रोड्यूस किया वहां. तो शाहरुख खान भी अपने आप में मैंने उनके वीडियोज देखे कि किस तरीके से एयरपोर्ट पे चाइना में आके लैंड होते हैं और ऑलरेडी यंगस्टर्स यू नो हजारों की तादाद में एयरपोर्ट के ऊपर वेट कर रहे हैं और जिस तरीके से उनको यू नो ऑटोग्राफ वगैरह लेने के लिए वहां पे घेरा गया. तो वो इट्स ऑल अबाउट बेसिकली योर कंटेंट, हाउ डू यू प्रमोट योर कंटेंट. एक और छोटा सा इंसिडेंस मुझे याद आता है कि व्हेन आई वाज वर्किंग आईएनबी मिनिस्ट्री सो आई टुक ए डेलीगेशन टू वियतनाम. इंडियन फिल्म मेकर्स का डेलीगेशन वहां लेके गए तो जाहिर है वो जितनी भी फिल्म उन्होंने भेजी थी वहां पे सो वो सारी वियतनामी में उन्होंने डब किया सारी फिल्मों को. और थ्री इडियट भी वहां पे एक फिल्म थी और जिस तरीके से रेस्पॉन्स ऑडियंस का आ रहा था बीच बीच में डायलॉग्स के बीच में तो वो देखने वाला था. तो इट्स ऑल अबाउट द कंटेंट एक्चुअली. आपका कंटेंट पहले मैटर करता है नो डाउट. उसके बाद में सारी एफर्ट चाहे पब्लिसिटी हो या स्टार को ले जाना हो वो बाद में काम आती है. उस तरीके से मेरे ख्याल से ईरान में जिस तरीके से आपने जर्नी शेयर करी उसी तरीके से ईरान में वो सारा एफर्ट आई थिंक काम किया हिंदुजा ब्रदर्स ने जो काम किया वहां पे. Now, Kiran Sood has a question. She says, you know, contemporary Iranian cinema is much more realistic and touching heights. So, what is your take on this? No, Iranian cinema to hai, lekin Iranian cinema ka to formula hi hai. No sex, no violence, happy ending. To uske alawa, aur wo ek simple aur low cost cinema hai. Aur Iranian cinema to har festival mein boom kar raha hai. Jahan jahan bhi aap jaiye. जैसे यूरोप ने अभी असगर फरहादी का मैं बार बार जिक्र करता हूँ उनकी सेपरेशन और सेल्समैन को. ऐसा रेयर होता है कि एक फिल्म मेकर को फॉरेन लैंग्वेज कैटेगरी में एकेडमी अवार्ड इतने कम समय में 2-3 साल के भीतर 2 बार मिल जाए. तो और वो लेकिन वो उसका सपोर्ट सिस्टम कहाँ से है ये हमें देखना होगा. ईरान के मोस्ट ऑफ द ईरानियन सिनेमा आप माजिद मजिदी एक्सेप्शन है उनको छोड़ दीजिए. आप अब्बास किरोस्तामी को ले लें. अब्बास किरोस्तामी जो कि माजिद इनके असगर फरहदी के गुरु माने जाते हैं. अब्बास किरोस्तामी असगर फरहदी जफर पनाही और सो ऑन बहुत सारे जो हमारे फिल्मेकर है इस समय उसको पेरिस बर्लिन और ये सब सेंटर्स और वेनिस सपोर्ट करता है. ये जो सारा जो कान बर्लिन और वेनिस जैसा फिल्म फेस्टिवल है यूरोप असगर फरहदी तो और अब्बास किरोस्तामी भी ये दोनों का पेरिस से बहुत बड़ा कनेक्शन रहा है और वहां से इनको बहुत सारा सपोर्ट मिलता है. आज जो असगर फरहदी ने जेवियन वार्डे और पेनेलोप क्रूज को लेकर एवरीबॉडी नोज फिल्म बनाई स्पेनिश में सुपरस्टार को लेकर वो तो एक हॉलीवुड की स्टाइल की फिल्म है. वो एक कमर्शियल फिल्म है तो वो लोग कमर्शियल भी बना रहे हैं और आर्टिस्टिक फिल्में भी बना रहे हैं लेकिन उनका सपोर्ट सिस्टम आउटसाइड बहुत पावरफुल है जिसकी हम कल्पना नहीं कर सकते. और वो आउटसाइड ईरान कंटेंट और फिल्म मेकिंग में पैसे वाले जो आउटसाइड सपोर्ट जो है वो इंटरप्ट नहीं करते. जैसे हमारे यहाँ क्या होगा कि हमारे जो हिंदुस्तानी पैसा लगाने वाले जो एब्रॉड में लोग हैं वो कंटेंट और फिल्म मेकिंग में बहुत ज्यादा उनका इंटरप्शन होता है. इसलिए हमारे डायरेक्टर थोड़ा बहुत रिस्क लेने से अच्छे डायरेक्टर रिस्क लेने से डरते हैं. वेरी वेल सेड, वेरी वेल सेड. इनफैक्ट क्या आपने इस ईरानियन फिल्म मेकर का जिक्र किया कि नो डाउट वंस यू यू नो सॉर्ट ऑफ बिल्ड योर क्रेडिबिलिटी क्रेडिबिलिटी आपकी बिल्ड हुई तो कोई भी इंटरनेशनल स्टार आपके साथ काम करने के लिए तैयार है चाहे वो पेनेलोप क्रूज हो या कोई भी हो. तो वही क्रेडिबिलिटी उन्होंने बनाई हो चाहे कान ऑनर हो उसके बाद में फिर ऑस्कर अवार्ड हो तो जाहिर है आपकी एक बार क्रेडिबिलिटी है एंड यू नो अल्टीमेटली कंटेंट सेल्स. सो वो कंटेंट के ऊपर लोगों का ध्यान बहुत ज्यादा है तो वही लोग आगे मार्केट में सॉर्ट ऑफ यू नो दे आर बूमिंग. अभी आपने एनएस वारदा की बात की थी एक बार मुझसे और आप चाहते थे कि उनको गोवा में बुलाया जाए और बहुत सारी बात हुई थी. मारियन बोर्गोस से बात हुई थी. एनएस वारदा ने से जब मैं मिला था वहां कान में तो उसने उडी एलन को अपना रोल मॉडल बताया था. रोल मॉडल उडी एलन को क्यों बताया था
उसने कहा कि ओडिन ODLM हैज एवरी फैसिलिटी एंड एवरी एवरी राइट टू मेक ए फिल्म ऑफ देयर ओन चॉइस एंड हॉलीवुड स्टूडियो सपोर्ट्स हिम. ODLM को पैसों के लिए किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं है. ODLM ने कोई ब्लॉकबस्टर और बहुत कमर्शियल जानरा की बहुत उस तरह की फिल्म नहीं बनाई. ODLM ने क्वालिटी सिनेमा और जेन्युइन सिनेमा बनाया. एनएस वार्दा ने कहा कि यूरोप में भी इस समय चाहे वो माइकल हेनेके हो, रोमन पोलांस्की हो, पेड्रो अल्मोदोवार हो या फतेह अकिन हो, फतेह अकिन की चर्चा मैं करना चाहता था जिससे हमारा बॉलीवुड बहुत प्रभावित है, ये सब लोगों को पैसे की जरूरत पड़ रही है आजकल, लेकिन ODLM को तो नहीं पड़ रही है. रोमन पोलांस्की को भी पैसों की जरूरत पड़ रही है क्योंकि जो एक उस तरह का सिनेमा जो पैसा अर्न नहीं कर सकता और आर्ट हाउस जानरा का जिसको सिनेमा आप कह रहे हैं उसके लिए सपोर्ट सिस्टम दुनिया में थोड़ा दुनिया भर में कम हुआ है. हिंदुस्तान में तो बिल्कुल कम हुआ है, दुनिया भर में कम हुआ है. तो इस तरह से ODLM आप देखिए ODLM का कमाल अमेरिका में, या जिम जारमुश इस समय अमेरिकन इंडिपेंडेंट फिल्म मेकर्स में जो लीडिंग पर्सनालिटी है वो जिम जारमुश, इंडिपेंडेंट सिनेमा के मूवमेंट के लीडर, उनको पैसे की कोई कमी नहीं है. तो एक सपोर्ट सिस्टम इन फिल्मकारों के पास बहुत बड़ा है जो हमारे हिंदी फिल्मकारों के पास कम है. True that. I think very well said. With this, I think we have come to the end of the show today. It's been, you know, so nice talking to you today, and the kind of, you know, talk you have delivered on journey of global journey of Hindi cinema. I think it has enriched the audience today, and I'm sure we will be having some more sessions from you in future. So that's all for today. I thank you, Ajit ji, for joining us today. Thank you, Rizwan ji. Thank you. Thank you very much for joining us today. So that's it for today in this show. Tomorrow again at 11:30 a.m. We'll be joined by yet another media veterans. Tomorrow, Miss Ratnotma Sen Gupta, the veteran film journalist, critic, and you know filmmaker as well. She'll be joining us at 11:30 a.m. sharp. So kindly keep watching our FB page and you will be getting, you know, notifications on daily basis on this page. So till then, goodbye, good day. Please take care, good care of yourself. Stay home, stay safe. Thank you so much for today.